नहीं यार होल्ड नहीं करो प्लीज। अरे नहीं नहीं नहीं, फिर इंश्योरेंस क्लेम में प्रॉब्लम करते सर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाए तब। लेट्स गो यार, थोड़ा सा गाड़ी में गियर लगवाना था। मैं रूम पे वापस आया था, मैंने वॉशिंग मशीन में कपड़े डाले थे तो उसको ये करना था। इधर बैठ भी नहीं पाएगा भाई सही से, ये बारिश हो रही है भाई हर वक्त, अभी तो बारिश ही बारिश हो रही है। चलो, ठंडी में लग रही थी, थोड़ा सा स्वेटशर्ट भी पहन लिया। ये नीचे क्या हुआ है, साइड स्टैंड, एंड उसके बाद मैं कोशिश कर रहा हूँ खोलने की, ये कैसे मतलब गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ और वो स्टार्ट हो ही नहीं रही है, और मैं यूँ अरे तरीके ये क्या हो गया भाई, कुछ भी होता रहता है भाई, कुछ भी। वहाँ पे टाइम हो रहे हैं 6:48। अरे यार हल्की हल्की बारिश भी हो रही है, मतलब जब निकल रहा हूँ तब बारिश हो रही है। तो मैं आता हूँ 10-15 मिनट में भाई, मैं आता हूँ 10-15 मिनट में, ठीक। तो भाई ने बोली 10-15 मिनट में आने के लिए। चलो यार, कंप्लीटेड मैं नमाज। चलो यार जल्दी से ये इक्विपमेंट लगाऊं। भाई थोड़ा सा इसमें हैंड आई मीन मोबाइल होल्डर लगवाना है, ठीक है, और क्या बोलते हैं हैंडल कवर लगवाना है, ठीक है, और हाँ सामान है, और फ्लैशर लगवाना है। हाँ शायद उसी का है, पता नहीं मुझे, एक बार देखना पड़ेगा। देखो ये फ्लैशर है, ये मोबाइल होल्डर, ठीक है, ये यहाँ पे लगाना है। हाँ किधर लगा था वो लगाया था, वो लगाया था, ठीक है तब तक ये मैं उससे लगवा लूंगा। अभी ये लगा दो ना। अच्छा ये खोल किधर है भाई, मेरे को थोड़ा बता दो यार, मेरे को पता ठीक। फ्लैशर लगाना है भाई, फ्लैशर लगवाना है। हाँ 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 आई मीन हजार्ड नहीं, मतलब वो जो इंडिकेटर का रहता है ना। हाँ आपके पास फ्लैशर? हाँ फ्लैशर है मेरे पास, बट वो नहीं है मेरे पास, बटन नहीं है मेरे पास, स्विच नहीं है, क्योंकि स्विच मैंने लिया नहीं इसकी वजह से, क्योंकि इधर मैं अगर हाँ इसमें नहीं बैठता स्विच, क्या करना पड़ता फिर? तो लगा सकते, इसमें नहीं लगता क्या स्विच?
एक स्विच रहता छोटा वाला, वो प्लास्टिक में बैठा के नहीं है। मंडे आ जाओ, मैं डाल के दे देता हूँ। मंडे फ्लैशर, फ्लैशर है मेरे पास, फ्लैशर है आपके पास? मैं दिखा देता हूँ। ये वाली है, ठीक है। मंडे आ जाओ, मंडे डाल के दे देंगे। सीधा नहीं है अभी। अच्छा, लेके आता हूँ, यहाँ पर होल करके छोटा सा इसे बिठा देता हूँ। स्विच यहाँ तो ऑप्शन नहीं है। ये तो छोटा सा है ना, यहाँ पे इतने छोटे से क्लैंप लगा देते तो क्लैंप लगा करके बैठ जाता ना। ये छोटा है ना, नहीं बैठता है। नहीं नहीं, ये छोटा सा, ये जो है इतना स्पेस तो है ना। स्विच है मेरे पास, लेकिन इधर फिक्स नहीं होता इसको। अभी है स्विच? है स्विच, फिक्स नहीं होता। यहाँ पर छोटा वाला डोंगल स्विच आता। हाँ हाँ, ये नहीं, डोंगल स्विच यहाँ होल करके दिखा देना। नहीं यार, होल नहीं करो प्लीज। छोटा इतना आता बस। अरे नहीं नहीं नहीं, फिर इंश्योरेंस क्लेम में प्रॉब्लम करते सर। तो अगर यहाँ पर स्पेस रहता है तो बढ़ जाता है। अगर ये हटा दे तो ये काम नहीं करता ना। ये अगर हटा देता हूँ तो वो कैसा लगता है? ये तो उससे नहीं। ओ, अच्छा ये साथ में है इसके। अबे यार, अच्छा हैंडल बार चेंज अगर करे तो थोड़ा अगर यहाँ स्पेस बढ़ जाता है बैठ जाता है ना। ठीक है, मैं मंडे को आता हूँ। अच्छा एक बार मैं देख लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद मैं बोलता हूँ। अच्छा स्टिकर भी लगाते हैं क्या? स्टिकर लगाते हैं क्या? और हमें तीनों का लगवाना है, फेसबुक और इंस्टाग्राम और यूट्यूब तीनों का स्टिकर लगवाना था। यूट्यूब चैनल का लगवाना था, यूट्यूब और इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज, दोनों साइड सही रहेगा कि एक ही साइड सही रहेगा? एक यूट्यूब का आई थिंक यहाँ रहेगा तो कैसा लगेगा, बेकार लगेगा ना। मतलब दो पेज है, इंस्टाग्राम का पेज है और एक फेसबुक का पेज है, और एक है जो कि यूट्यूब चैनल। मतलब दोनों मतलब एक ही नाम है बट इंस्टाग्राम और ठीक है। बैक साइड भी लगा सकते क्या? हाँ अच्छा, बेकार लगेगा ना। अभी रजिस्ट्रेशन मतलब अभी तक तो आया नहीं है, ये नंबर प्लेट अभी नहीं आया, ज्यादा बेटर रहेगा ना। तो अगर ये भी लगवाना है, अगर मोबाइल होल्डर वगैरह, तो कोई इशू नहीं है। हाँ हाँ हाँ, तो रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाए तब। ठीक है, तो मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूँ, उसके बाद मैं करवाता हूँ। अच्छा हो गया भाई बता दिए, नहीं तो मैं लगवा दे दूँ फिर आरटीओ का प्रॉब्लम हो जाता। शुक्रिया भाई। हाँ ठीक है, मैं कल आता हूँ। अच्छा यार बता दिया। काम करो, सिर्फ इस साइड लगाओ ना, ठीक है ना। इसको मैं हटा देता हूँ। हाँ आईने पे मत लगाओ यार, यहीं पे लगाओ। हाँ ठीक रहता ना। तुम जैसा बोलो भाई, तुम जैसा बोलो। इधर सही रहता, कर दो फिर। और ये भी लगानी है, पकड़ो यार इसको पकड़ो, इसको पकड़ो। यार मैंने भी ट्राई किया था बट ये खुल नहीं पा रहा था मेरे से।
मेरे को एक स्क्रू भी मिला है इसका, एक स्क्रू भी मिला है मेरे को इसका। हाँ दिखाऊं क्या? नहीं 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 ठीक है, मैं उसको ये कर लूँगा। ये बिना लुब्रिकेंट के नहीं जाएगा ना, बिना सॉइल के नहीं जाएगा ये अंदर। ओके चलिए 30 रुपए में काम हो गया भाई, मैं सोच रहा था थोड़ा ज्यादा लेकिन चलो बिस्मिल्लाह करके चलो भाई। हाँ चलो यार इडली खाया जाए, आई मीन डोसा। बहुत बहुत शुक्रिया भाई, हो गया।